Subscribe to Shehnaaz Rasoi and press the bell icon for our latest videos. Hello friends, welcome to Shehnaaz Rasoi. आज हम बनाने वाले हैं जलजीरा. This is a very tasty, refreshing drink for summer. इसे बनाने के लिए हमें चाहिए पुदीने के पत्ते लगभग 1 कप, जलजीरा पाउडर 2 टेबलस्पून, शुगर 2 टेबलस्पून, रायते वाली बूंदी लगभग आधा कप, लेमन जूस 2 टेबलस्पून। सबसे पहले हम पुदीने के पत्ते और चीनी को जार में डालकर पीस लेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। अब हम 1 गिलास में 2 टेबलस्पून पुदीने और चीनी का पेस्ट डाल देंगे, साथ ही जलजीरा पाउडर और लेमन जूस भी डाल देंगे। अब इसमें 1 गिलास पानी डालकर अच्छी तरह मिला लेंगे। अब इसमें ऊपर से 2 से 3 छोटे चम्मच बूंदी डाल दें। इस तरह हमारा ताज़ा जलजीरा बनकर तैयार है। And one more thing, if you are not using cold water, then put ice cube and serve. Please share your thoughts with us in the below comment box. Thanks for watching our videos and please do not forget to like, share and subscribe our channel.